today I'm again going to revise chapter Europe, different forms of questions from this lesson. For example, assertion, reason वाले questions. अब इसको कैसे करना है आपने? Listen carefully. Both A and R ध्यान से सुनो. Options पहले सुन लो. Both A and R are true. R is the correct explanation of reason. B. Both A and R are true. R is not the correct explanation of assertion. Next. A is true, but R is false. Assertion is true, reason is false. A is false, reason is true. तो ये फोर आपको ऐसे पहले ऊपर क्वेश्चंस लिखे होंगे. यू हैव टू सिलेक्ट वन ऑप्शन फ्रॉम दीज. आपने अपना क्वेश्चन पढ़ना है. इनमें से एक ऑप्शन वन टू थ्री फोर कोई भी सिलेक्ट करनी है. यू हैव टू सिलेक्ट वन ऑप्शन. समझ आई? नाउ लिसन केयरफुली. अब मैं एक एक करके बोलूंगी, ध्यान से सुनो. इन द एरियाज कॉन्कर्ड बाय नेपोलियन द रिएक्शंस ऑफ द लोकल पीपल लोकल पॉपुलेशन वर मिक्स्ड. क्योंकि हम खुद ही कहते हैं सम पीपल वर हैप्पी विद नेपोलियन सम वर नॉट हैप्पी विद नेपोलियन बिकॉज इंक्रीज द टैक्सेशन. हम खुद ही नहीं कहते कुछ लोगों ने नेपोलियन को लाइक ही नहीं किया था. अब ध्यान से बी भी सुनो. इट मींस ए इज करेक्ट है ना. बी भी सुनो. इंक्रीज टैक्सेशन सेंसरशिप एंड आप कह सकते हो कि एक्सेट्रा आउट वे द एडवांटेजेस ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस. बताओ बोथ आर ट्रू. Both are true. R is the correct explanation of assertion. Reason is the correct explanation of. क्योंकि लोग नेपोलियन से सारे खुश नहीं थे. Because increased the taxation and he passed censorship, imposed restrictions on media. You know it very well. तो वो यही तो बातें कह रहा है इसमें. Is it clear? पता चल गया first, second. Conservatives believed that established traditional institutions of state and society should be preserved. ये तो true है. Conservatives कहते हैं कि established institutions should be preserved. B सुनो. Zollverein was formed to preserve conservatism. बताओ. Assertion is true. रीजन इज फॉल्स. क्योंकि Zollverein तो कंजर्वेटिज्म को थोड़ा लेके आया है. इज इट क्लियर? Assertion इज ट्रू बट रीजन इज. तो आप इसमें से कौन सी ऑप्शन वहां पे क्लिक कर दोगे? सी. तो ये देख के करना है बहुत केयरफुली. नेक्स्ट लिसन द नेक्स्ट. ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल वॉज साइंड इन 1832. सबको पता इट्स ट्रू. अब बी पार्ट सुनो. रीजन. Under this treaty, Greece was recognized as an independent nation. A and assertion and reason both are. And reason is the correct explanation. Oh, क्योंकि उसी treaty से Greece independent nation बना था. Treaty was signed in 1832, and with that treaty, Greece became an independent nation. Next, next is Act of Union was signed. Act of Union was signed between England and Scotland. It's true. Act of Union was signed between England and Scotland. Or suno, reason suno. The object of the act was to undo the changes that had come in Europe during the Napoleonic Wars. Very good. Assertion is true. Reason is false. Assertion is true and reason is. So is it clear? Next. In 1834, Zollverein was formed at the initiative of Prussia. It's true. Ab bhi bhi sun lo. Reason. The main aim was to transfer sovereignty from monarchy to a body of citizens. Very good. Assertion is, but reason is false.
Listen next. Female allegories were invented by artists in the 19th century. हम खुद ही कहते हैं आर्टिस्ट, 19th सेंचुरी के आर्टिस्ट जो थे उन्होंने फीमेल फिगर को नेशन स्टेट को रिप्रेजेंट करने के लिए फीमेल फिगर ली थी. वी नो इट वेरी वेल. Assertion is true. अब उसका रीजन भी सुनो. These were to represent nation. A, assertion and reason both are. And reason is the correct explanation of assertion. क्योंकि वो allegories जो थी वो किसके लिए ली थी उन्होंने? To represent nation state. Next. In 1815, representatives of European powers, Britain, Russia, Prussia, and Austria met at Vienna. It's true. European powers met to draw up a settlement for Europe. क्यों? Austria को North Italy, North Italy was given to. तो ये सारा यूरोप की तो सेटलमेंट हो रही है. These countries met to draw the settlement of. So both are true. Assertion and reason. And reason is the correct explanation of assertion. Next. Conservative regime set up in 1815 were democratic. बताओ पहले वाला true है? उसी से clear हो जाना है. क्या वो डेमोक्रेटिक थे? ड्यूक मेटरनिच वाज डेमोक्रेटिक बाय नेचर. तो फिर वो तो आपको क्लियर ही है. असर्शन इज दे डिड नॉट टॉलरेट क्रिटिसिज्म. वो क्रिटिसिज्म की तो सच में ही नहीं टॉलरेट. इट मींस रीजन इज ट्रू. असर्शन इज फॉल्स बट रीजन इज ट्रू. नेक्स्ट. मोस्ट कंजर्वेटिव्स प्रपोज a return to society of pre-revolutionary days. B part is ka reason. Conservatives believed that established traditional institutions of state and society like the monarchy, church, social hierarchies, property and family should be preserved. Batao. Assertion is... एक मिनट, इसमें आप क्या कौन सी ऑप्शन सिलेक्ट करोगे? दोनों ही ट्रू है तो दोनों ट्रू, बट क्या रीजन उसकी हो रहा है एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन? नहीं, रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. बोथ आर ट्रू बट रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. नेक्स्ट इज मोस्ट सीरियस सोर्स ऑफ नेशनलिस्ट टेंशन in Europe after 1871 was the Balkans. Spread of ideas of romantic nationalism together with disintegration of Ottoman Empire made the region very explosive. Batao. Abhi maine kal hi karwaya tha nationalist tension emerging. Both are true. R is the correct explanation of assertion. Both are true. R is the correct explanation of assertion. अब आप सुनोगे unifications के आपको years या फिर आपको चलो match the column की form में मैं पूछती हूँ. First of all, without option you will give answer. Without option give answer. Unification of Germany. Very good. 1870. वैसे मैं डेट भी इसमें बुक में दी हुई है तो यू हैव टू लर्न डेट आल्सो. 18 जनवरी 1870. डेट भी तो पूछी जा सकती है. 18 जनवरी 1870. फ्रेंच रेवोल्यूशन 1815 और 1789. वियना कांग्रेस 1815. नेक्स्ट फॉर्मेशन ऑफ ज़ोल्ब्रन, यू नो इट वेरी वेल, 1834. तो ये मैच द कॉलम है. आपको इसमें से करेक्ट आंसर ढूंढना है कि किस कौन सी ऑप्शंस मैच हो रही हैं. एंड अगेन यू हैव टू गिव आंसर ओनली ए बी सी डी जो भी है. आपको वहां पे मैच नहीं, ऐसे मैच ना करने बैठ जाना. यू हैव टू सिलेक्ट योर आंसर फ्रॉम दीज ऑप्शंस.
जो आपको करेक्ट लगे आपने फिर वो फिल करना अपनी ओएमआर शीट में. इज इट क्लियर? मैच तो नहीं करने बैठ जाओगे पेपर में, पेपर तो आपके साथ चले जाना है, तो उसी में मैच करके घर ले जाओ. नेक्स्ट, यंग इटली, मैं आइडिया दूंगी फिर बताना. यंग इटली, विलियम वन और मेजनी, जर्मन एम्परर, अभी मैंने नाम बोला था, विलियम वन, इटालियन नेशनलिस्ट, लिसन केयरफुली, बिस्मार्क और कैवूर, जर्मन नेशनलिस्ट, बिस्मार्क, जर्मन नेशनलिस्ट, इटालियन नेशनलिस्ट, जर्मन किंग, विलियम, जर्मन किंग, यहाँ पे विलियम वन, एंड यंग इटली, मेजनी. नेक्स्ट, फ्रेडरिक सोरियो, लिसन केयरफुली, इटालियन रेवोल्यूशनरी और फ्रेंच आर्टिस्ट, मेजनी, अभी मैंने बोला इटालियन, विक्टर इमैनुअल टू, ध्यान से सुनो, जर्मन एम्परर के किंग ऑफ इटली, विलियम वन, जर्मन एम्परर, यू हैव टू सेलेक्ट करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम दीज. ठीक है, यहां से आपने करेक्ट वाला अपना आंसर सेलेक्ट करना एंड राइट द ए बी सी डी, जो भी आपका आंसर है. यू हैव टू मैच अपने मन में मैच करके, सब सारी ऑप्शंस मैच करके देख लेना. कई बार पहले एक वाली ठीक होती है, बाकी तो गलत होती है, बच्चा पहले देखते ही आंसर करेक्ट कर दे, गलत सारी मैच करना. नेक्स्ट, यंग इटली, अब मैं आंसर ऑप्शन दूंगी, मैटरनिटी और मेजनी, फर्स्ट किंग ऑफ यूनाइटेड इटली, विक्टर इमैनुअल, कांग्रेस ऑफ वियना 1815, हु वाज द होस्ट, ड्यूक मैटरनिच. तो इस वे से आपने इनको लर्न करना है. ठीक है, नेक्स्ट, बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ ज़ोल्ब्रिन वाज, लिसन केयरफुली, पॉलिटिकल फ्रीडम, इकोनॉमिक, ज़ोल्ब्रिन बोला मैंने, इकोनॉमिक फ्रीडम, सोशल फ्रीडम, यूनिफिकेशन ऑफ इटली, इकोनॉमिक फ्रीडम, पता ना, इकोनॉमिक फ्रीडम, एम ऑफ ज़ोल्ब्रिन टू बाइंड द जर्मन्स इकोनॉमिकली इनटू अ नेशन वाज सेड बाय, नाउ लिसन केयरफुली, फ्राइडरिच लिस्ट, इकोनॉमिस्ट मैंने कराया था एक, नेपोलियन, मेजनी, केसर विलियम वन, फ्राइडरिच लिस्ट, याद आ गया इकोनॉमिस्ट का नेम किया था, देख लो ऐसे को सुना रहे हैं, फ्राइडरिच लिस्ट. अब आपको के बुक में तो है नहीं, बट साइड पे एक पैराग्राफ दिया हुआ था ना, उसमें से आई. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग वाज स्टेप टेकन अंडर ज़ोल्ब्रिन, अब आप बताओगे ज़ोल्ब्रिन का मेन स्टेप क्या था. फर्स्ट इज, अब मैं बताऊंगी, इंट्रोडक्शन ऑफ टैरिफ बैरियर्स, एबोलिशन ऑफ टैरिफ बैरियर्स. बिकॉज जब ज़ोल्ब्रिन आया तो ज़ोल्ब्रिन अबॉलिश्ड कस्टम बैरियर्स. कस्टम बैरियर्स पता है, टैरिफ बैरियर्स एक ही बात है, फॉर द मेजरमेंट ऑफ क्लोथ, इले वाज टेकन, यू नो इट वेरी वेल, इले वाज टेकन. एंड नेक्स्ट इज, अगर हम कहें ज़ोल्ब्रिन वाज इंट्रोड्यूस विद द इनिशिएटिव ऑफ रशिया इन 1834, अगर मैं बोलूं के जर्मनी वाज यूनिफाइड इन 1861, लिसन केयरफुली, कंफ्यूज करने के लिए ऐसे भी पूछा जा सकता है डेट देके, ऑन 18th जनवरी 1871, ऑन 18th जनवरी 1861, ऑन 18th जनवरी 1851, ऑन 18th जनवरी 1841, 18th जनवरी 1871, लर्न डेट आल्सो, डेट भी लर्न करनी, अगर डेट नहीं लर्न करोगे प्रॉब्लम हो जाएगी. फिर इटली वॉज डिवाइडेड इंटू 5, 6, 7, 8, 6, 7 states. जर्मनी वॉज डिवाइडेड इंटू 38, 39, 40, 41, 39 states. रूलर ऑफ जर्मनी आफ्टर यूनिफिकेशन, विलियम 4, विलियम 1. कोई आपको कंफ्यूज करने के लिए कुछ भी नाम दिए जा सकते हैं, तो आप किसको लिखोगे, विलियम 1. रूलर ऑफ जर्मनी ड्यूरिंग द फ्रैंकफर्ट, रूलर ऑफ रशिया ड्यूरिंग द ट्रीटी ऑफ वियना, ओ सॉरी, ड्यूरिंग द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट. Who was ruler of Prussia during the Frankfurt Parliament? Wilhelm IV. Wilhelm IV was the ruler of Prussia.
विलियम फोर वाज द रूलर ओ और अर्लियर विलियम वन वाज द रूलर ओ ऑस्ट्रिया ब्रिटेन रशिया प्रशिया जल्दी बताओ रशिया लेटर ही बिकेम द एम्परर ओ पोल जर्मनी ही बिकेम द एम्परर ओ What kind of government was established in Germany after its unification? Monarchical form of government. Why? What was the reason why monarchy was established? The answers are options. लोग डरते थे मोनार्क से. Second, they had no fight with their rulers. Four, आप और क्या बता सकते हो इसमें? तो इन्हीं में से बताओ दोनों में से. They had no fight with their rulers. They were loyal towards their. कुछ भी ऑप्शन आ जाए. They were loyal towards their. रूलर दे वर लॉयल टू वर्ड देअर रूलर अब मैं आपको कुछ लाइन्स बोलूंगी उन्हें सीक्वेंस ऑर्डर में लेके आना है ठीक है फर्स्ट इज अब मैं बोल रही हूँ जैसे फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट लिसन केयरफुली इसको लिखो के करते हैं ऐसे फिर भूल जाना मुझे भी मैंने क्या क्या बोला फ्रैंकफर्ट शॉर्ट में ही लिखूंगी मैं फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट सेकेंड बल्कन प्रॉब्लम थर्ड यूनिफिकेशन ऑफ इटली एंड देन यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी ये मैंने ऐसे लिखा अब इसे करेक्ट ऑर्डर में आप लेके आओ 1-4 बोलो गलत वन कौन बोला पहले एक मिनट सबके ईयर्स दिमाग में लाओ आपका एक मिनट में हो जाना वन तो ठीक है वन थ्री आगे फोर वेरी गुड नव्या ने किया ये है क्योंकि एक मिनट अपने आप सोचो 1848 1861 1871 बाद में जाके बल्कन प्रॉब्लम हुई है तो आपको तो आया ही नहीं करना सेटल ये तब ये बच्चे इसमें एक मिनट ये सीक्वेंस ऑर्डर वाले दो क्वेश्चन हुए अगर अगर आपने तुक्का लगाया तो आपके रॉन्ग होने हैं आपको अपने आप इयर्स को दिमाग में लाना है अगर आप इयर्स दिमाग में लाओगे ना तब भी आप कर पाओगे अदरवाइज यू कांट डू दीज टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस ठीक है तो नेक्स्ट ऐसे ही क्वेश्चन सिविक्स में से भी तो आ ही सकते हैं सिविक्स में से भी तो आ सकते हैं फॉर एग्जाम्पल सिविक्स में से मैं भी बोलती हूँ अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेल्जियम लिसन केयरफुली श्रीलंका गॉट फ्रीडम ठीक है नेक्स्ट मैंने पहले बोला अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेल्जियम फिर मैंने बोला श्रीलंका गॉट फ्रीडम अब मैं बोल रही हूँ बेल्जियम बिकेम अ फेडरल कंट्री एक्ट वाज पास्ड इन श्रीलंका टू फॉलो मेजोरिटेरियनिज्म अब सारे इवेंट्स को आपको सीरियल ऑर्डर में लेके आना है फर्स्ट ऑफ ऑल इनमें से क्या हुआ श्रीलंका गॉट फ्रीडम इन 1940 सबसे पहले तो वो हुआ सेकंड क्या हुआ एक्ट पास किया 1956 बाय विच दे गेव पावर टू मेजोरिटी पता चल गया थर्ड बताओ अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन क्योंकि 1970 से लेके 1993 तक क्या चली उनकी अमेंडमेंट ईयर्स अब बेल्जियम बिकेम फेडरल कंट्री आफ्टर द अमेंडमेंट तो वो लास्ट में जाएगा तो अब ये चीजें अगर दिमाग में नहीं हुई ईयर्स दिमाग में नहीं हुए तो हाउ कैन यू डू द सीक्वेंस ऑर्डर किसका आफ्टर द अमेंडमेंट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वो लास्ट में हो जैसे बल्कन अब ये समझ आई इतना तो पता है श्रीलंका गॉट फ्रीडम इन
1948 श्रीलंका गॉट फ्रीडम इन एक्ट कौन से ईयर में पास हुआ था 1956। तो अगर आपको ईयर्स पता है जब सीक्वेंस ऑर्डर करना है ना तो ईयर्स दिमाग में लाना। थर्ड नंबर पे क्या हुआ एक्ट तो पास हो गया। बेल्जियम में क्या हुआ अमेंडमेंट इन द 72-93। और हम खुद कहते हैं आफ्टर द अमेंडमेंट बेल्जियम बिकेम फेडरल कंट्री। तो बेल्जियम अमेंडमेंट के बाद ही फेडरल बना ना, तो इट मींस लास्ट में क्या आएगा बेल्जियम बिकेम फेडरल कंट्री। तो इस वे से इनको आपने लर्न करना है। समझ आई? ये गलत नहीं होने चाहिए जो आपके ऑर्डर्स हैं। फॉर द ऑर्डर्स यू हैव टू लर्न ईयर्स। अगर आप चाहते हो कि आपके ये जो सीक्वेंस, वैसे भी एमसीक्यू में कोई भी ईयर्स पूछे जा सकते हैं, देयर इज ओनली वन चैप्टर। तो आपको भी मैंने क्वेश्चन बोला फ्राइडरिच लिस्ट, तो वो वैसे भी क्वेश्चन आ सकते। पब्लिश्ड 33 वॉल्यूम डिक्शनरी, वेरी गुड ग्रिम ब्रदर्स। अगर आपने वो सोर्स वाले पैराग्राफ पढ़े होंगे साइड पे तो तभी आप कर पाओगे ना। जैकब एंड विलहेलम वर फ्रेंड्स ब्रदर्स